अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं ट्रैक्टर सेल प्राइस पाक यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आपके सामने आज 2017 मॉडल फीएट 640 फॉर सेल मुकम्मल ट्रैक्टर का रिव्यू कीजिए, साथ मुकम्मल तफसील। छोटी सी रिक्वेस्ट, जो लोग चैनल पर न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो देख सकते हैं जो इसके टायर हैं तकरीबन 11.5-12 आने पिछले टायर हैं और इसमें कोई कट वगैरह नहीं है। जेन्युइन ट्रैक्टर है मुकम्मल, कोई टचिंग वगैरह रीपेंट नहीं है और पहले मालिक के पास है अभी तक ट्रैक्टर। तो आप देख रिमो की कंडीशन भी चेक कर सकते हैं। ऊपर से आपको शो नज़र आ रहा है, ये भी बिल्कुल साफ़ सुथरा है। बैटरी भी सेल्फ स्टार्ट है। आगे से स्पिंडल वगैरह, अंदर से रिमो की कंडीशन भी देख सकते हैं, नज़र आ रही है आपको, साफ़ सुथरी है, बेदाग है। फ्रंट साइड से जाली देख सकते हैं, कहीं से कोई टूटी हुई नहीं है। तो इसी तरह शो भी बिल्कुल साफ़ सुथरा है। ये आप देख सकते हैं गेयर बक्से वाली जगह, हर चीज़ बिल्कुल ओके है। लोकेशन है जिसकी खानेवाल, वहाँ पे ये ट्रैक्टर मौजूद है। जिस भाई को पसंद आ जाए डील अपने हिसाब किताब से कर सकते हैं। ट्रैक्टर मालिकान का नंबर टाइटल डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, रब्ता करके मुकम्मल डील कर सकते हैं। इसी तरह किसी भी दोस्त ने ट्रैक्टर के हवाले से यूट्यूब पर वीडियो लगवाना हो तो आप आसानी के साथ आप वीडियो लगवा सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर नोट कर लीजिए 0315 17 19 520। वीडियोज़ भेजें, साथ मुकम्मल ट्रैक्टर की इन्फॉर्मेशन भेजें और हमारे यूट्यूब चैनल पर ऐड लगवाएँ। तो फुल साइज़ वाली बैटरी आपको नज़र आ रही है इसमें। बाकी ट्रैक्टर की ओवरऑल कंडीशन बिल्कुल ओके है। बैक साइड से लिंक के ट्यूब हांडा बिल्कुल साफ़ है। बॉडी गार्ड वगैरह बिल्कुल इसके ओके हैं, कहीं से कोई टूटे हुए नहीं है। डॉक्यूमेंट्स वगैरह बिल्कुल क्लियर है, नंबर शंबर लगा हुआ है और खानेवाल लोकेशन पे ये ट्रैक्टर मौजूद है। तो आप इसका मुकम्मल रिव्यू कर रहे हैं। टायर वगैरह इसमें कोई कट नहीं है, बिल्कुल साफ़ सुथरे हैं। अगले टायर भी काफ़ी अच्छी कंडीशन में आप नज़र आ रहे हैं, आपको बिल्कुल साफ़ सुथरे हैं। और फीएट 640 2007 मॉडल आप इसका रिव्यू कर रहे हैं। तो आपका ट्रैक्टर इंशाल्लाह मुनासिब कीमत है इसकी। ट्रैक्टर मालिकान इसकी 17 लाख मौके पे डिमांड कर रहे हैं। रब्ता करके मुकम्मल डील कर सकते हैं। अगली वीडियो में हाज़िर होते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।